नमस्ते दोस्तों, एरिक फन टीवी में आपका स्वागत है। आज हम खेलने वाले हैं एक बहुत ही मजेदार गेसिंग गेम। क्या आप तैयार हैं? चलिए शुरू करते हैं। ये क्या है? गेस करो। 3, 2, रुको, 1। ये है एप्पल। शाबाश बच्चों। क्या तुम गेस कर पाओगे? चलो ट्राई करके देखो। 3, 2, 1। ये है बनाना। वेरी गुड, शाबाश बच्चों। आओ एक और ट्राई करते हैं। क्या आप पहचान पाओगे? सोचो सोचो। 3, रुको जरा। 2, 1। टरा! ये है मैंगो। ग्रेट, वेरी वेरी गुड। चलो एक और ट्राई करते हैं। 3, 2, 1। टरा! ये है ऑरेंज। ग्रेट, आप तो कमाल कर रहे हो। बहुत बहुत शाबाश। ये कौन सी गाड़ी है? गेस करो। 3, रुको जरा। 2, सोचो सोचो। 1, व्रूम! ये है कार। वेरी गुड, आप तो बहुत स्मार्ट हो। ये बड़ा सा व्हीकल कौन सा है? जरा ध्यान से देखो। गेस करो। 3, 2, 1। हॉर्न! ये है बस। ग्रेट, आप तो बहुत बढ़िया कर रहे हो। सुन रहे हो? ये क्या हो सकता है? ध्यान से सुनो। गेस करो। 3, रुको जरा। 2, 1। कर्र, धम धम। ये है ट्रैक्टर। वाओ, आप तो कमाल कर रहे हो। बहुत शाबाश। ऊपर ऊपर उड़ता हुआ व्हीकल। जरा आसमान की तरफ देखो। गेस करो। 3, रुको जरा। 2, 1। वप वप वप। ये है हेलीकॉप्टर। ग्रेट जॉब, आप तो बहुत स्मार्ट हो। किसका फेस दिखाई दे रहा है? जरा ध्यान से देखो। गेस करो। 3, रुको जरा। 2, थोड़ा और सोचो। 1, रार! ये है लायन। वेरी गुड, आप तो बहुत बढ़िया कर रहे हो। ये बड़ा सा एनिमल कौन सा है? जरा ध्यान से देखो। गेस करो। 3, 2, 1। ये है एलिफेंट। ग्रेट जॉब, आप तो बहुत स्मार्ट हो। क्या ये आपने पहले देखा है? ध्यान से देखो। गेस करो। 3, रुको जरा। 2, 1। वाउ वाउ! ये है डॉग। वेरी गुड, आप तो बहुत प्यारे और स्मार्ट हो। चालाक सा जानवर कौन सा है? 3, 2, 1। ये है मंकी। बच्चों, अब जरा बताओ, इस बॉल का कलर कौन सा हो सकता है? 3, 2, 1। ठड़ा! ये है रेड। आओ एक और रन पहचाने। 3, रुको जरा। 2, थोड़ा और। 1। वाओ, ये है ब्लू। क्या तुम ये गेस कर पाओगे? 3, 2, 1।
येलो। उफ, ये इतना सॉफ्ट सॉफ्ट सा टॉय कौन सा हो सकता है? जरा ध्यान से देखो, गेस करो। 3, 2 और थोड़ा सोचो। 1। ये है टेडी। बहुत बढ़िया। आपको तो टॉयज पहचानना बहुत अच्छे से आता है। बताओ बताओ, आप स्कूल में रोज क्या यूज करते हो? जरा सोचो, गेस करो। 3, रुको जरा। 2, सोचो सोचो। 1, ये है बैग। वेरी गुड। आप तो स्कूल की चीजें बहुत अच्छे से पहचानते हो। बताओ बताओ, चाय या दूध हम किस में पीते हैं? जरा सोचो, गेस करो। 3, रुको जरा। 2, 1। ओहो, ये है कप। बहुत बढ़िया। आप रोज की चीजें भी बहुत अच्छे से पहचानते हो। वाओ! आज तो हमने बहुत बहुत सारी चीजें पहचान ली। चलो एक बार फिर जल्दी जल्दी देख लेते हैं। एप्पल, बनाना, मैंगो, ऑरेंज, कार, बस, ट्रैक्टर, हेलीकॉप्टर, लायन, एलिफेंट, डॉग, मंकी, रेड, ब्लू, येलो, टेडी, बैग, कप। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और एरिक फन टीवी को सपोर्ट करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में। बाय बाय बच्चों।